कि डेमो टेस्टिंग कैसे करेंगे। तो सबसे पहले मशीन को एक बार ही ऑन करके चेक करेंगे सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। उसके बाद ये क्रॉस वाले बटन से हम उसको ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो ये स्टैंड बाई करने के बाद प्रोग्राम वाले बटन को प्रेस करके रखना है, ठीक है। इस डिस्प्ले पे डॉट डॉट नजर आएगा, ये देखो डॉट नजर आ रही है। उसके बाद ये स्टार्ट वाला बटन है, इसको 1 2 बार प्रेस किया। ये मैंने अभी तक भी प्रेस करके रखा हुआ है बटन, ठीक है। उसके बाद मैंने इस बटन को छोड़ दिया। अभी यहाँ पे देखिए सारी लाइटें ऑन हो चुकी हैं, ठीक। उसके बाद स्टार्ट वाले बटन को प्रेस करना है। ये एरर दिखा रहा है F3। अगेन एक बार प्रेस किया, अभी भी F3 एरर दिखा रहा है, FE। अगेन प्रेस किया, तीसरी बार FE एरर। फोर्थ बार प्रेस किया तो कोई एरर नहीं है, डॉट आ गया, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ टाइम जब मैं उसको प्रेस करूंगा एक लॉन्ग बीप आएगी, इसका मतलब ये डेमो टेस्ट में एंटर हो चुके हैं। अभी पंप ऑन होगा एंड उसका पानी बाहर ड्रेन आउट करिए, ठीक है। और उसके बाद मशीन पानी लेगी और ये प्रोग्राम लगभग 10 से 15 मिनट का प्रोग्राम होगा, जिससे ये अगर मशीन में कोई प्रॉब्लम होगी तो ये एरर कोड देके डिस्प्ले पर रुक जाएगी। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो पूरा टेस्ट रन कंप्लीट करके मशीन ऑफ हो जाएगी।